तो नबी ने हाथ उठाए और कहा कि अल्लाह, आयशा और अबू बकर को इज्जत वाली जिंदगी अता फरमा, इनका हिसाब क़यामत वाले दिन आसान फरमाना। ए अल्लाह, इनको बगैर हिसाब किताब जन्नत अता फरमाना। हजूर ने जब दुआ की तो फरमाया कि आयशा अब खुश हो? कहा हाँ, अब मैं बहुत खुश हूँ। तो हुजूर जाने लगे तो लौट आए और फरमाया कि आयशा, मेरी दुआ सुनकर रो रही हो? मुझे कसम है अल्लाह पाक की, मैं अपने हर उम्मती के लिए ये दुआ दिन में 2 दफ़ा ज़रूर मांगता हूँ। सुभान अल्लाह। अल्लाह ताला हम सबको अपने नबी के हुक्म पे चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन।